दोस्तों स्टूडियो में आप सबका स्वागत है। मैं आपका अपना वरुण तिवारी लेके हाजिर हूँ आपका अपना प्रोग्राम साथ टॉक्स। दोस्तों आज मेरे साथ हैं भास्कर रत्नम जी, जो पहले आपके लिए लेके आए गुरदास मान जी, विरसा का शो, फतेह अली खान जी, नाउ दिस टाइम बहुत बड़ा कपिल शर्मा जी। आओ बातचीत करते हैं भास्कर जी के साथ। भास्कर जी स्टूडियो में आपका स्वागत करते हैं। भास्कर सबसे पहले तो हम ये जाते हैं कैसे कि आपने गुरदास जी को पहले बुलाया एंड उसके बाद विरसा का शो करवाया, साथ में आपने फतेह अली जी को बुलाया, अब आप सबसे बड़ा शो करवाने जा रहे हैं क्योंकि बहुत बड़ा फैमिली आ रहा है कपिल शर्मा जी का, तो आप कुछ बताएंगे इसके बारे में? यू नो कपिल शर्मा इज यू नो इट्स अ वेल नोन demanding artist. You know, artist for you know everyone knows him in the world, so I thought of bringing him to you know to Australia, and a lot of people have shown a lot of interest, and so I think you know it will be a very good show, and Kapil Sharma is coming with his family, so I think it will be a very good show, so that's what I am looking for, everyone to attend to that show and you know to have a fun. Bhaskar ji, ek cheez bataye aap, you are in the line of construction, you are in the line of different line you have, and then you come in the media, you come in the show organizer, how it's possible to balance both the things? Well, you know, my profession is I was a procurement manager for the last 22 years. So then I went into the construction side and I built apartments in Wentworthville. And then I have a transport business which I have been doing, running the business for the last 14 years. So now our transport business is with Woolworth. So then one day I happened to go to one of the shows, South Indian show in Opera House, and then I decided, yes, I have to do these shows. I will have to do the show. First thing I did it, SP Balasubramaniam of South Indian artist. Then I brought him and his family and all these people. And then after that I brought Vijay TV super singers, and then you know with Chitraji and Manoji and all those people. Then after that I thought okay, I want to do Punjabi show, so then I got hold of Gurdas Manji. When you do the Punjabi show, do you feel like that, or a Hindi show, do you feel like that there is a language problem when people are calling you for the tickets? We want this, we are, they're talking in Punjabi or Hindi, and then you get so many thing. Well, they will talk to me in Hindi, so I will explain to them, and most of the time my wife will talk to them when it comes to the ticket inquiries and so on. My wife will talk to them, and also you know Harman Radio is there on everything, all the information, and also everything in Punjabi newspaper, like you know Punjab Times, Punjab Express. You know Express, all those people. So I don't find anything difficult different there, but when Gurdas Man came to the stage, you know, South Indian banda apna show karwaye, then when you start and then you talk about all these things, that's really privileged. That's really privileged. You know, and then he was saying in full blast in Punjabi, and then people were, then he told them, we acknowledge you. You understand Punjabi? No. I mean, in Hindi and Punjabi, pretty closer they are, but you know, so here and there, then people, you know, they like that, they admire everything what we do. So no issues. That's great. And now we will come to the Kapil Sharma show. Look, in Kapil Sharma show, how you linked with that? You pick Kapil Sharma now with a big blast is coming on in the March. So you also, you met Kapil before? Yeah, about three, four times. I have been to his house, then we had had dinner together. We always talk on the phone. We, you know, do all this kind of thing. Kapil also, you know, not very good in English. I am also not very good in Hindi. Yeah. So it works for both there. Then it is also a comedy between you and him. Oh, he will tease here and there, you know. He'll say, you know, he will comedy, joking and all this kind of thing. So Kapil ji is very good, and he is happy to come.
So what's the new thing or what's the difference is you want to tell something about in upcoming show? What is the difference between he came before too in Australia and now this time it's a big whole family is coming. You want to tell something about the audience, what the special they are getting this time? Well, Kapil Ji is bringing, it's not the old shows, what do you call, the contents and scripts. He's bringing all new stuff, new contents, a new show altogether, where the people has not seen those things in this world, you know, TV or anywhere. Yeah, all family together. So guys, you can buy the tickets and don't be late, grab it now. Yes. Suppose we are sold quite a number of tickets, so we still have another 7 weeks to go. So if people interested, they should get by now and get the best seats. That's great. तो दोस्तों ये है भास्कर जी एंड आप याद रखिएगा कि इन द मार्च आप कपिल शर्मा अपनी पूरी फैमिली के साथ आ रहे हैं और आप उसका मजा ले सकते हैं लाइव इन सिडनी। भास्कर जी, यू वांट टू बिफोर गोइंग यू वांट टू से समथिंग टू आवर व्यूअर्स? Yes, I want to tell them that that ticket are selling very quick and things, and this is the time to book the ticket and buy those tickets, and it's all on online and ticketbooth.com.au, and also some tickets are available at Himalaya Restaurant at Granville, also Chima Dhaba Restaurant at Granville also, and if you need any ticket information or anything, please call me 0409-996509. Thank This you. number is also on the poster. दोस्तों इस बार आ रहे हैं कपिल शर्मा मार्च में, तो बातचीत करते हैं लता जी के साथ जो इस शो के शो ऑर्गेनाइजर हैं। बातचीत करते हैं कपिल शर्मा कब आ रहे हैं और क्या आप सबके लिए नया लेके आ रहे हैं। स्टूडियो में आपका स्वागत लता जी। नमस्ते जी वरुण जी, आपको भी और फ्रेंड्स वर्ल्ड टीवी देखने वालों को भी हमारे तरफ से बहुत बहुत स्वागत और शुक्रिया। लता जी, सबसे पहले तो हाउ यू फील, आप इतनी बड़ी हस्ती कपिल शर्मा का शो करवाने जा रहे हैं। बहुत कहते हैं कि बॉलीवुड में सबसे कम समय में सबसे ऊंचा स्टार बनने वाला कपिल जी, है कपिल शर्मा। कपिल जी, हाँ जी, आपको तो पता है कि वैसे कौन सा भी शो होता है, कभी भी होता है, जो उसमें बहुत एफर्ट और टाइम लगाना ही पड़ता है। और कपिल जी से मैं पर्सनली मिली नहीं हूँ, लेकिन मेरे हस्बैंड जो भास्कर, आप जब भी उनसे 4-5 बार मिल चुके हैं और उनसे बात कर चुके हैं। मैं बस बैक स्टेज में उनके साथ हेल्प करती हूँ और जो शो की टिकट्स होती है, पोस्टर्स होती है, वो बनाने में मदद करती हूँ उनके लिए। आपने पहले भी शोज करवाए हैं हाँ जी, काफी सारे, आपने पंजाबी शो, साउथ इंडियन शोज आपने करवाए हैं। कोई अपना एक्सपीरियंस बताएंगे कैसे कि यू आर इन बुक कीपिंग, यू आर इन अकाउंट, अकाउंट्स संभालते हैं, टिकटिंग संभालते हैं, क्या फील लगता है कि आपको एक शो ऑर्गेनाइज का काम और बाकी सारी दुनिया के काम में क्या डिफरेंस है? इट इज स्ट्रेसफुल? स्ट्रेसफुल तो है ही, जो भी काम करते हैं उसमें स्ट्रेसफुल तो होता है, लेकिन आई मस्ट बी ऑनेस्ट कि 80% ऑफ द काम मेरे हस्बैंड ही देखते हैं, बस 20% का जो काम होता है, जो वो करते नहीं है, वही मैं करती हूँ यहाँ लेकिन पर। कहा तो यही जाता है कि हर सक्सेसफुल मैन के पीछे एक वुमेन का हाथ होता है, तो दैट द रियलिटी इज दैट यू आर डूइंग द वर्क बिहाइंड हिम। ऐसा नहीं कि नहीं करती हूँ, करती हूँ, लेकिन ज्यादातर काम वही देख लेते हैं, मैं नहीं। जो टिकटिंग की होती है, जो हिसाब किताब का होता है, वो मैं देख लेती हूँ, और जो पोस्टर्स मदद करने के लिए, यार ईमेल में किसी को इन्फॉर्म करना होता है, वो मैं कर लेती हूँ। मैं मेरे काम के साथ ही है वो, है वो एक साइड का काम होता है जो प्रोफेशनल का है, ये भी दूसरा काम अलग से है, बस इनके पास इतना वक्त होता नहीं, तो इसीलिए वो बैक का काम मैं कर लेती हूँ मैं। एक क्वेश्चन ये है कि डॉक्टर मशहूर गुलाटी जो अभी अभी आए थे सिडनी में, जिन्होंने सुपर डुपर हिट शो दिया,
एंड अभी वो फिर से क्या कपिल शर्मा के शो में उनके साथ आ रहे हैं? हाँ जी, ज़रूर आ रहे हैं, वो मशहूर गुलाटी आ रहे हैं फिर से। लोगों की डिमांड है, जो उनकी शो अकेले जो आए थे तभी देखे नहीं, तो उन्होंने उनकी डिमांड थी कि प्लीज़ उनको ले आए, तो वो ज़रूर आ रहे हैं इस तरफ। इस टाइम में भी कपिल जी के साथ आ रहे हैं, उनके सारे परिवार के साथ वो भी शामिल होंगे। देखिए दोस्तों, कैसे कपिल जी अपने आप में एक मास्टर हैं, कॉमेडी किंग हैं, और साथ में मशहूर गुलाटी भी आ रहे हैं, तो सब मिलके फैमिली शो हो रहा है। आप और भी बताएंगे और कौन कौन टीम मेंबर्स इस बार आ रहे हैं? बिकॉज हाँ, हमने पोस्टर देखा है कि इसके अंदर सब लोग आ रहे हैं, लेकिन कौन कौन प्रेजेंट हैं, क्योंकि कौन कौन से टीम के अंदर? हाँ, टीम में कपिल जी तो है ही, शो उन्हीं का है, तो उनके साथ आ रहे हैं डॉक्टर मशहूर गुलाटी, जो कि सुनील ग्रोवर हैं, जो आ चुके हैं यहाँ पर, और कीकू जी आ रहे हैं जो पलक जी, के पलक। रूप में, और फिर चंदू चायवाला, और फिर नानी जी जो अली असगर आ रहे हैं, और सुगंधा मिश्रा जो विद्यापति जी के तौर टीचर जी के तौर में आ रही है शो में, तो वो भी आ रही हैं। तो ये 6 जन आ रहे हैं, लेकिन कपिल जी उनके सारे बैंड म्यूजिशियन सारे लोगों के साथ आ रहे हैं वो, तो ऐसा नहीं कि वो सिर्फ खाली 5 जन के साथ आ रहे हैं, उनकी सारी टीम जो है, उनकी राइटिंग, स्क्रिप्ट, मेकअप आर्टिस्ट, सारे लोग आ रहे हैं उनके जी। तो कैसे बात करते हैं बुक कीपिंग एंड टिकटिंग की, हाँ कुछ स्पेशल डील्स आपने निकाली हैं उसके बारे में बता सकते हैं? कुछ स्पेशल डील्स, स्पेशल डिस्काउंट्स, क्योंकि लोग जो फैमिली आना चाहती है और वो सबसे ज्यादा इस चीज को जानना चाहती है कि उनको कहाँ पे क्या बेनिफिट मिल रहा है, हाँ। या कुछ तो देखिए, डील्स अभी इस टाइम में जो अर्ली बर्ड की स्पेशल लगी हुई थी है, वो निकलने वाला है, एक दो दिन में निकल जाएगा। फिर अभी जो वैलेंटाइंस डे आ रहा है उसके लिए एक स्पेशल निकाल रहे हैं वैलेंटाइंस के लिए, खास तौर के लिए। और ये भी प्लीज़ नोट करें कि जो बच्चे आ रहे हैं 3 साल और 3 साल के अंदर के बच्चों के लिए फ्री है, लेकिन उनकी सीट नहीं दी जाएगी, ये ओलंपिक पार्क के रूल के हिसाब से है। तो 3 साल और ऊपर के बच्चों के लिए जो एडल्ट की टिकटिंग है उससे 15% और कम मिलेगा। और जो अभी वैलेंटाइन स्पेशल आ रही है वो आप देखते हैं, नोट करते रहना कि वो अभी एक हफ्ते में आ जाएगी, वो वैलेंटाइन स्पेशल है जो अभी के प्राइसिंग में से और आपको नियरली 10% डिस्काउंट में और मिल जाएगी, तो वो भी है। तो अगर आप लोगों को इंटरेस्ट है तो प्लीज़ लेना, टिकट ले लेना, कि सीट्स अच्छी अच्छी सीट्स ऑलरेडी काफ़ी चली गई है, तो जो भी बचा हुआ है, तो अगर लोग देखना चाहते हैं आप लोग, तो प्लीज़ ticketbooth.com.au ऑनलाइन में बिकती है, या अगर टिकट के लिए आप मुझे भी कांटेक्ट करना चाहते हैं तो मेरा नंबर है 0404-272-412। तो अगर और या तो मेरे हस्बैंड के नंबर 0409-99-6509 में जाएं आप, कांटेक्ट करें, तो हम आपको ज़रूर उसमें कांटेक्ट करेंगे आपको उसमें। तो लता जी, आपका स्टूडियो में आने के लिए स्वागत, सॉरी लता जी, आपका स्टूडियो में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और आप बहुत बहुत बेस्ट विशेस आपके आने वाले इस बड़े इवेंट के लिए और आपके सारे आने वाले शोज के लिए। थैंक यू जी वरुण जी, और फ्रेंड्स वर्ल्ड टीवी को हमें यहाँ पर बुलाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले सप्ताह इसी प्रोग्राम में, जिसका नाम है स्टार टॉक, और लेना ना भूलिए कपिल शर्मा शो की टिकट्स। धन्यवाद।